home. Okay. After long gap, again we are back in social science. Today we will see chapter number 1, and the name of the chapter is Soils of India. Okay. Chapter 1, Soils of India. Now, can you imagine how soil is important to us or helpful to us? Soil हमें कहाँ कहाँ help कर helpful है और useful है. See, if we think about our food, houses, buildings, clothes, fuels, furniture, this all the things directly or indirectly we get from the soil. Okay, how? See, I will start with the food chain. Okay, in science you might have learned about the food chain. So what is the, from where the food chain starts? From the producer or plants. The plants से पूरी food chain start होती है. तो plant हमें क्या देता है? Food देता है. तो plant खुद पहले grow होगा, वो खुद अपना खाना बनाएगा. Then we are able to take food from the plants. Okay? So where does the plants grow? Plants grow in the soil. Animal also depend on the soil for their food, okay? और animal plants पे depend रहते हैं, यानी कि indirectly they also are dependent on the soil. Then houses we are making, तो wood तो लगेगा, इतना सारा wood from where we are getting? Trees or plants, and plants and trees are growing in the soil. Our clothes, natural fiber, we are having natural fibers like cotton. Cotton is a natural fiber which we get from cotton plant. So where does that it grows? It grows in the soil. Okay. If we talk about fuel, then petrol, diesel, all this petroleum we get from the crust of the earth. Earth ke andar, deep inside the earth, there is petroleum which we are getting outside for our use. Then furnitures, for construction work, wood is used which we are getting from the soils. So soils, today we will see types of soils found in India. India mein kitne kitne types of soil found hai. So basic thing you might have got it, that directly or indirectly all the living things are dependent on the soil. Okay. Sorry. Plants grow in soil. Animals depend on plants for their food. Thus, all living things on the earth depend on the soil for their food. इसलिए this thing I explained you कि all the living things on the earth depend on the soil. We also depend on the soil for many other things. In many villages, people use mud to make the walls of their houses. In the kachcha house, in villages, there are kachcha house whose walls are made up of mud. Mud yani ki mitti. Okay. We make clothes from plants like cotton and jute. Cotton or jute ke cloth bhi banate hai. Jute yani ki jute ka plant hota hai, jisse आपको बड़े बड़े बैग में ग्रेन्स वगैरह भरे हुए आते हैं, उसको बोलते हैं जूट. ओके. व्हिच इन टर्न नीड सॉइल टू लिव, उसको भी सॉइल की जरूरत है. मोस्ट पीपल इन इंडिया डिपेंड ऑन एग्रीकल्चर फॉर देयर लाइवलीहुड. इंडिया में एग्रीकल्चर में ज्यादातर लोग डिपेंडेंट होते हैं फॉर अर्निंग मनी फॉर देयर लाइवलीहुड. ओके. So, soil is very important to us. That is why soil is important to us. It is one of our most important natural resource. Soil is thus called one of the most important natural resource. Okay? Natural resources mein se ye soil bhi ek bahut important resource hai. Okay? Now we will see about formation of soil. Soil बनती कैसे है? Okay, this you might have also learnt in science in third standard. Okay, so here topic is also given, formation of soil.
तो बेसिक थिंग फर्स्ट आई विल टेल यू कि सॉइल बनती कैसे है. तो अर्थ के ऊपर जितने रॉक्स है, द रॉक्स प्रेजेंट ऑन द अर्थ, वो दे ब्रेक इन टू स्मॉल पीसेस और स्मॉल पेबल्स. हाउ? ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ द सन, हीट और वाटर, रेन वाटर और ब्लोइंग एयर और ब्लू फ्लोइंग वाटर, इनके इफेक्ट से जो बड़े बड़े रॉक्स होते हैं दे ब्रेक इन टू स्मॉल पीसेस. फर्दर दैट स्मॉल पेबल्स और स्मॉल रॉक्स फर्दर दे कन्वर्ट इन टू स्मॉल बिट्स ऑफ सॉइल. ओके, सो द सेम थिंग इज गिवन हियर. रॉक्स ऑन द अर्थ आर ब्रोकन डाउन इन टू सिंपल पेबल्स बाय रेन, फ्लोइंग वाटर एंड द रूट्स ऑफ प्लांट्स. प्लांट्स के रूट्स भी जो बड़े बड़े जमीन के अंदर पत्थर होते हैं उसको ब्रेक कर देते हैं. ठीक है, फ्लोइंग दिस पेबल्स ब्रेक डाउन फर्दर टू फॉर्म टाइनी बिट्स ऑफ सॉइल. छोटे छोटे पेबल्स कंकर भी और ज्यादा ब्रेक डाउन हो जाते हैं टू फॉर्म सॉइल. विंड, रेन एंड रिवर्स कैरी द सॉइल टू डिफरेंट प्लेसेस. विंड की वजह से, रेन की वजह से और रिवर का पानी जो बहाव फ्लो होता है, ये सब एक जगह से दूसरी जगह पर मिट्टी को अपने साथ ले जाते हैं. ओके, रिमेन्स ऑफ डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स मिक्स विथ द सॉइल टू मेक इट फर्टाइल. सॉइल को और ज़्यादा फर्टाइल, गुड अमाउंट क्वांटिटी की, क्वालिटी की बनाने के लिए जो जमीन के ऊपर जो मरे हुए एनिमल्स और प्लांट्स होते हैं वो धीरे धीरे रोट हो जाते हैं. रोट हो जाना यानी डीके हो जाना यानी सड़ जाना, और वो सॉइल के साथ मिक्स हो जाता है, जिसकी वजह से सॉइल की क्वालिटी, फर्टिलिटी और भी ज़्यादा अच्छी हो जाती है और उसमें प्लांट्स अच्छे से ग्रो हो सकते हैं. ओके, इट टेक्स मोर देन 100 years टू फॉर नेचर टू मेक जस्ट 1 centimeter ऑफ सॉइल. 1 centimeter जितनी सॉइल बनाने के लिए नेचर के अंदर हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लगते हैं. 100 साल के बाद कोई 1 centimeter जितनी सॉइल बनती है. ओके, सो ये था फॉर्मेशन ऑफ सॉइल, सॉइल कैसे बनती है. नाउ वी आर गोइंग टू सी टाइप्स ऑफ सॉइल. टाइप्स ऑफ सॉइल, तो देर आर 6 मेन टाइप्स ऑफ सॉइल फाउंड इन इंडिया. इंडिया में मेनली 6 टाइप्स ऑफ सॉइल पाई जाती है, मिली जाती है. तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल आर सूटेबल फॉर ग्रोइंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप्स. दैट वी ऑल आर नोइंग कि हर एक सॉइल की अपनी अपनी अलग, उसमें ग्रो करवाने, क्रॉप्स ग्रो करने की अलग फीचर्स होते हैं. ठीक है, दैट इज वाई सच अ वाइड वेराइटी ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन इन इंडिया. इसलिए कहा जाता है कि इंडिया में वाइड बहुत सारे वेराइटी ऑफ क्रॉप्स ग्रो होते हैं, क्योंकि इंडिया में पहले तो 6 मेन टाइप्स की सॉइल अवेलेबल है, प्रेजेंट है, जिसकी वजह से डिफरेंट टाइप्स उन सॉइल्स में ग्रो होते हैं, क्रॉप्स ग्रो होते हैं. ठीक है, द फर्स्ट सॉइल इज एलुवियल सॉइल. एल्यूवियल सॉइल, यू हैव ऑलरेडी रीड दैट द रिवर्स ऑफ द नॉर्थन प्लेन्स ब्रिंग विद देम लार्ज क्वांटिटीज ऑफ सिल्ट और एल्यूवियम. दैट इन सेमेस्टर 1 वी हैव सीन नॉर्थन प्लेन्स वाला जो चैप्टर था, इसमें हमने पढ़ा था उसकी रिवर जब फ्लो होके आती है तो उसके साथ सिल्ट और एल्यूवियम जो मिट्टी होती है वो लेके आती है, जो बहुत ही फर्टाइल होती है. ठीक है, दिस गेट्स डिपोजिटेड ऑन द लैंड अराउंड द रिवर. रिवर के आजू बाजू वाला जितना लैंड है वहाँ डिपोजिट हो जाती है, यानी कि वहाँ फिक्स हो जाती है. ठीक है, जो बहाव के साथ सॉइल आई है वो रिवर के आजू बाजू वाला लैंड है वहाँ डिपोजिट हो जाती है. दिस सॉइल इज वेरी फर्टाइल एंड इज कॉल्ड एलुवियल सॉइल. ये जो रिवर नॉर्थन प्लेन्स के रिवर्स के साथ जो आई है मिट्टी, वो बहुत ही फर्टाइल होती है और उसको कहा जाता है एलुवियल सॉइल. इट मेक्स द नॉर्थन प्लेन्स वन ऑफ द मोस्ट फर्टाइल रीजन ऑफ द
वर्ल्ड की मोस्ट फर्टाइल रीजन कहा जाता है। एलुवियल सॉइल इज ऑल्सो फाउंड इन द डेल्टास फॉर्म्ड बाय द रिवर्स ऑफ द डेक्कन प्लेट्यू। एलुवियल सॉइल और कहाँ पाया जाता है? डेल्टास में, जो रिवर्स से बना होता है। तो जो रिवर्स डेक्कन प्लेट्यू में डेल्टा बनाती है, वो रीजन में भी एलुवियल सॉइल पाई जाती है। ओके, एलुवियल सॉइल स्पेशली गुड फॉर द कल्टिवेशन ऑफ राइस, वीट, शुगर केन, पल्सेस, ऑयल सेट्स एंड जूट। इतने सारे वैरायटी ऑफ क्रॉप्स के लिए बेस्ट है एलुवियल सॉइल। राइस ग्रो होते हैं, वीट ग्रो होती है, शुगर केन, पल्सेस, ओके, ऑयल सेट्स एंड जूट। नाउ नेक्स्ट इज ब्लैक सॉइल। तो ये कहाँ पाई जाती है? तो कि दिस सॉइल इज फाउंड इन द सेंट्रल एंड नॉर्थन पार्ट्स, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स ऑफ साउथर्न प्लेट्यू। साउथर्न प्लेट्यू हमने सेमेस्टर वन में देखा था, उसके नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में और सेंट्रल पार्ट में ब्लैक सॉइल पाई जाती है। मोस्ट ऑफ महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश एंड पार्ट्स ऑफ तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका एंड राजस्थान हैव दिस सॉइल। इतने स्टेट्स के अंदर ब्लैक सॉइल होती है, ठीक है। तो ब्लैक सॉइल कैसे बनती है? तो यू ऑल आर नोइंग अबाउट वॉल्केनो, ज्वालामुखी जब आता है तो उसके साथ रेड कलर के मेल्टिंग रॉक्स दे इरप्ट फ्रॉम द वॉल्केनोस। ओके, तो ब्लैक सॉइल इज फॉर्म्ड फ्रॉम द लावा That comes out of the volcanoes. Volcanoes से बाहर निकला हुआ जो लावा है वो धीरे धीरे कूल डाउन हो जाता है, उसमें से ब्लैक सॉइल बनती है। As you have already seen, it is very good for growing cotton and sugar cane. हमने पहले भी देख लिया कि कॉटन और शुगर केन ब्लैक सॉइल में अच्छे से ग्रो होते हैं। ओके, नाउ थर्ड टाइप ऑफ सॉइल इज रेड सॉइल। द रेस्ट ऑफ द साउथर्न प्लेट्यू, ऊपर के स्टेट्स जो देखे साउथर्न प्लेट्यू, उसके अलावा जो है साउथर्न प्लेट्यू में, वहाँ रेड कलर की मिट्टी पाई जाती है। ओके, इट इज नॉट एज फर्टाइल एज ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल जितनी ये रेड सॉइल फर्टाइल नहीं होती है, बट कैन बी मेड फर्टाइल बाय एडिंग मैन्यूअर। इफ यू एड मैन्यूअर टू इट, इट कैन बी बिकम फर्टाइल। It is good for crops such as jowar, bajra and groundnut. This type of soil is good for growing crops such as jowar, bajra and groundnut. Okay, now fourth is laterite soil. This type of soil is found in Western Ghats and parts of Tamil Nadu. वेस्टर्न घाट्स और कुछ तमिलनाडु का रीजन में ये लैटराइट सॉइल पाई जाती है। ओके, सी यू कैन सी द पिक्चर, रिच एलुवियल सॉइल ऑफ द नॉर्थर्न प्लेन्स, बिहार का पिक्चर दिया है, देन ब्लैक सॉइल ऑफ द डेक्कन प्लेट्यू एंड सी द रेड कलर। यू कैन सी रेड सॉइल इज ऑल्सो गुड फॉर ग्रोइंग शुगर कैन। ओके, somewhere in red soil sugar cane is also grown. Now laterite soil, it is rich in iron and alluvium. Okay, so you can see the picture of laterite soil, Kerala. Okay, iron and alluvium, laterite soil is rich in iron and alluvium, sorry, aluminium. Alluvial soil, aluminium, okay? Aluminium and iron, ये soil में ज़्यादातर पाए जाते हैं, okay? And is red in color, वो red color में होते हैं, so it is good for crops such as tea, coffee, spices यानी कि मसाला जो हम लोग daily use करते हैं सब्जी बनाने में, तड़का लगाने में, okay? कोकोनट एंड रबर, ये सारे टाइप्स ऑफ क्रॉप्स और ट्रीज लैटराइट सॉइल में ग्रो होते हैं। नाउ नेक्स्ट इज डेजर्ट सॉइल। डेजर्ट सॉइल कंटेन्स मोस्टली सैंड। सी यू कैन ऑल्सो सी द पिक्चर ऑफ द डेजर्ट सॉइल,
इट कंटेन्स मोस्टली सैंड, सैंड होती है डेजर्ट सॉइल में, ओके. इट इज फाउंड मेनली इन राजस्थान एंड गुजरात. गुजरात और राजस्थान में, राजस्थान मालूम है आपको ज्यादा एरिया डेजर्ट से कवर है. सैंडी सॉइल कैन नॉट होल्ड मच वाटर, इट इज देयरफॉर नॉट फर्टाइल. ये सॉइल के अंदर यू कैन सी सैंड पार्टिकल्स आर देयर, सो दे कैन नॉट होल्ड मच वाटर, ओके. सो इट इज नॉट फर्टाइल. नाउ नेक्स्ट इज माउंटेन सॉइल. माउंटेन सॉइल इज वेरी रिच इन ह्यूमस. नाउ वॉट इज द मीनिंग ऑफ ह्यूमस, दैट वी विल सी. ह्यूमस इज द रिमेन्स ऑफ डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स. जो मरे हुए प्लांट्स और एनिमल्स है वो बच गए हैं और धीरे धीरे वो रोट होके डीके होके दे मिक्स विद द सॉइल विच मेक्स द सॉइल फर्टाइल, ओके. हमको मालूम है इफ वन प्लांट शेड देयर लीव्स, ओके, सो वेयर डज दैट लीव्स गो? दे रोट एंड मिक्स विद द सॉइल. एंड व्हेन ह्यूमन बींग्स और सम एनिमल्स आर डाइड, दे आर बरीड इन अंडर द सॉइल. सॉइल में उसको दफना देते हैं जो सालों के सालों बाद उसकी बॉडी सड़ जाती है और सॉइल के साथ मिक्स हो जाती है, ओके. द मिनरल्स प्रेजेंट इन द ह्यूमस मेक द सॉइल वेरी फर्टाइल. तो ह्यूमस में जो मिनरल्स होते हैं उसकी वजह से सॉइल कैसी बनती है? फर्टाइल. माउंटेन सॉइल इज फाउंड इन द हिमालयन रीजन एंड इन द नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया. नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट और हिमालयन रीजन, जहाँ माउंटेनियस रीजन है वहाँ माउंटेन सॉइल पाई जाती है. द सॉइल इज वेरी गुड फॉर ग्रोइंग फ्रूट्स सच एज एप्पल, पेयर, पीच एंड प्लम. ये सारे ऐसे फ्रूट्स हैं जो ज़्यादातर माउंटेन रीजन के ट्रीज से हमें मिलते हैं. सो वी हैव सीन सिक्स टाइप्स ऑफ सॉइल विच आर फाउंड इन इंडिया. और हर एक टाइप्स ऑफ सॉइल में अलग अलग प्रकार के क्रॉप्स आर ग्रोइंग, ओके. नाउ वी विल सी अबाउट सॉइल इरोजन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इरोजन? यानी कि धुल जाना, किसी की इफेक्ट से सॉइल का बहाव हो जाना, ठीक है. आई विल गिव द एग्जांपल ऑफ फ्लोइंग वाटर. तो फ्लोइंग वाटर कैरीज द अपर फर्टाइल सरफेस ऑफ द सॉइल विथ इट, ओके. तो जहाँ वो फर्टाइल सॉइल होती है उसका प्रोपोर्शन कम हो जाता है और वो फ्लोइंग वाटर अपने साथ फर्टाइल लेयर है ऊपर सॉइल का वो बह जाता है, ठीक है. सो दैट इज कॉल्ड सॉइल इरोजन. Sometimes the fertile top layer of the soil is carried away by wind and water to a different place. हवा और पानी की वजह से जो ऊपर का टॉप लेयर है सॉइल का, जो फर्टाइल होता है वो बह जाता है, ओके. दिस इज कॉल्ड सॉइल इरोजन. इट मेक्स द लैंड इनफर्टाइल. उसकी वजह से क्या हो जाती है वो मिट्टी और वो जमीन अनफर्टाइल, इनफर्टाइल हो जाती है, ओके. रूट्स ऑफ प्लांट्स होल्ड द सॉइल टुगेदर एंड प्रिवेंट इरोजन. व्हाट हैपेंस? द रूट्स आर फिक्स इन द सॉइल, ओके. देयर रूट्स दे फर्मली होल्ड्स द सॉइल विद इट, ओके. सो सॉइल इरोजन माइट नॉट अकर. दैट्स व्हाई वी आर सेइंग दैट ग्रो मोर एंड मोर प्लांट्स, ओके. वी कट ट्रीज फॉर फ्यूल्स. फ्यूल्स यानी कि जो बर्तन रिमेन वुड हम लोग यूज करते हैं चूल्हा जलाने के लिए, ओके. तो उसके लिए भी हम लोग कट करते हैं ट्रीज को. एंड यू बिल्ड फार्म्स, सिटीज एंड रोड्स. सिटीज रोड्स बनाने के लिए, लैंड बनाने के लिए, फॉर फार्मिंग, इन सब के लिए जो ट्रीज है दैट वी आर कटिंग, ओके, फॉर मेकिंग रोड्स, सिटीज. This is called a deforestation. Trees की कटाई करने को बोलते हैं deforestation. Deforestation cause an increase in soil erosion. That is the another reason for soil erosion. जितने trees आप कट करोगे तो उतने trees के roots वो soil को पकड़ के नहीं रख पाएंगे, जिसकी वजह से soil erosion हो सकता है. तो deforestation is also the reason for soil erosion. Planting trees or afforestation.
afforestation is the most important method of preventing soil erosion. So what we have to do? For preventing soil erosion, we have to plant more and more trees, or it is called afforestation, okay? Covering bare farmland with grass or dried vegetation, terrace farming in hills and building embankments along river banks are some another methods of preventing soil erosion. ये और कुछ method है जिसकी वजह से soil erosion को we can prevent. What is that? जहाँ खाली bare land है, यानी कि कुछ उगाया नहीं गया है वहाँ, या तो dried vegetation, ये तो ग्रास ग्रो करने चाहिए जिसकी वजह से वो उसके रूट्स होते हैं वो मिट्टी को पकड़ सकते हैं. टेरेस फार्मिंग यानी कि माउंटेन्स के ऊपर जो स्टेप फार्मिंग होती है, और टेरेस फार्मिंग जिस जहाँ स्लोप वाला रीजन है था वहाँ फ्लैट बना के वहाँ फार्मिंग करते हैं, जिसकी वजह से भी हिल्स के जो मिट्टी है बहाव नहीं होती, वो थोड़ी वहाँ रह सकती है. बिल्डिंग एम्बैंकमेंट्स अलॉन्ग रिवर बैंक्स, रिवर के जो किनारे होते हैं वहाँ एम्बैंकमेंट्स बनाने से द सॉइल डजंट फ्लो विद द वाटर. तो दिस आर सम मेथड्स ऑफ प्रिवेंटिंग सॉइल इरोशन. ओके, अनदर थिंग वी कैन सी, अर्थ फॉर्म हेल्प इंक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल बाय कन्वर्टिंग डेड लीव्स इंटू ह्यूमस. अर्थवर्म यू कैन फाउंड इन द अर्थ सरफेस. जो अर्थवर्म होते हैं वो क्या करते हैं, ह्यूमस बनाने में काम आते हैं, जिसकी वजह से इट इंक्रीज इन फर्टिलिटी. ओके, वो अर्थवर्म जो गिरे हुए पत्ते होते हैं वो खा जाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से डेड लीव्स है वो ह्यूमस में कन्वर्ट हो जाता है. दे हैव डिग through the soil, they also dig through the soil, making it looser and letting in air so that plant roots can breathe. वो क्या करते हैं, जमीन को थोड़ा होल जैसा यानी कि एरियस बनाते हैं, स्पेशियस बनाते हैं, जिसकी वजह से सॉइल के अंदर एयर हवा जाती है और रूट्स को जो ब्रीथ करने के लिए एयर चाहिए इट कैन गेट. सो अर्थवर्म ऑल्सो हेल्प इन इंक्रीजिंग द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल. अनदर थिंग इज ऑल्सो गिवन इन, डिड यू नो, फार्मर्स ऑल्सो ग्रो क्रॉप्स ऑन हिल साइड्स. हिल साइड्स में भी फार्मर क्रॉप्स ग्रो करते हैं. दे डू सो बाई कटिंग स्टेप्स ऑन द हिल्स. एज आई सेड प्रीवियसली, जो हिल्स होती है, स्लोप वाला रीजन होता है, दे कट डाउन द स्टेप्स, ओके, सो दे कैन डू फार्मिंग ओवर देयर. दिस इज नोन एज टेरेस और स्टेप फार्मिंग. इसको स्टेप फार्मिंग बोल सकते हैं और टेरेस फार्मिंग भी बोल सकते हैं. सी, यू कैन ऑल्सो सी इन द पिक्चर टेरेस फार्मिंग ऑफ राइस इन नागालैंड. ओके, स्टेप फार्मिंग किया गया है, जो स्लोप होता है उसके अंदर स्टेप कट कर देते हैं और वहाँ पे वो फार्मिंग करते हैं, ठीक है. सो दिस वाज ऑल अबाउट चैप्टर नंबर 1, सॉइल्स ऑफ इंडिया. वी हैव सीन हाउ सॉइल इज इम्पोर्टेंट टू अस. अनदर थिंग वी हैव सीन इज फॉर्मेशन ऑफ अ सॉइल, सॉइल कैसे बनती है. देन वी हैव सीन सॉइल्स इन फाउंड इन इंडिया. इंडिया में मेनली 6 टाइप्स ऑफ सॉइल्स आर फाउंड. उन 6 टाइप्स ऑफ सॉइल में अलग अलग प्रकार के क्रॉप्स ग्रो होते हैं. सो वी कैन से दैट इन इंडिया वाइड वैरायटी ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन. ओके, देन वी हैव सीन अबाउट सॉइल इरोजन. सो दिस ऑल टॉपिक वी हैव कवर्ड इन चैप्टर नंबर 1. थैंक यू.